अगर तुम्हें भी अपने चीख को रोकने में बहुत ज्यादा मजा आता है तो ये वीडियो तुम्हारे लिए है, क्योंकि अब तुम्हें पता चलेगा कि तुम हर रोज अपने आंख, कान, गले और गर्दन का किस तरह बैंड बजा रहे हो। तो सुनो, चीख तुम्हारी बॉडी से बहुत ही तेजी से निकलता है, लगभग 161 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। और अगर तुम इसे रोकने की कोशिश करोगे तो ये तुम्हारी फाड़ सकता है गले को, जिससे ज्यादा कुछ नहीं, बस गले में एक छेद, गर्दन में दर्द और खाने पीने को निगलने में दिक्कत होगी बस। बाकी और दो चीजों के फटने का खतरा होता है, वो है तुम्हारे तुम्हारे कानों के ड्रम और तुम्हारी प्यारी प्यारी आंखों के नसें। अब सब्सक्राइब भी कर दो यार।